इस आदमी ने अचानक आधी रात करीब 2 बजे अपनी छत से अजीब सी काटने वाली आवाज सुनी। जिस मंजिल पर कोई रहता भी नहीं था, वहाँ से ऐसी तेज खरोंच सुनकर उसके होश उड़ गए। डर के मारे उसने बिना देर किए पुलिस को फोन कर दिया। लेकिन जैसे ही ऊपर का हिस्सा जोर से टूटकर नीचे गिरा, वहाँ जो दिखाई दिया उसने सबकी सांसें थम कर दी। लेकिन उसे पहले पप्पी क्यूट है तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब नजरअंदाज कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। यकीन मानो लाखों फरिश्ते आपके पूरे परिवार के लिए दुआ करेंगे। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये पप्पी बच सके।